प्रोडक्शन शुरू होगी मेरी फिल्म की, उसमें जो मेल बॉयज की प्लेबैक है वो आप करेंगे, आपके साथ आपकी यंग फीमेल प्लेबैक सिंगर भी हैं शिवली चौहान। एंड आपको मैं तहे दिल से शुक्रिया कहना चाहती हूँ कि आपने इस फिल्म के लिए अपनी आवाज की जो दान करी है वो बहुत बड़ी दान है हमारे लिए, फॉर द कॉज ऑफ एल्डरली केयर। What is your experience of being a part of the film Poonam, which is for the elderly care, and how was it doing the playback for our song? How was your experience doing it along with your co-singer Shilpi? Well, Shilpi ji, सबसे पहले तो धन्यवाद, thank you so much. आप इतनी तारीफ करती हैं, हम जैसे upcoming तो नहीं कह सकता, struggling और crawling singers को आप encourage करते हैं, thank you so much for that. And I'm glad, I'm thankful, I'm rather grateful to you कि आपने इस फिल्म में मुझे मौका दिया गाने का। ये कॉज अपने आप में बहुत बड़ी बात है। ऐसे विषय के बारे में, ऐसे सब्जेक्ट के बारे में अमूमन हम पढ़ते रहते हैं अखबारों में, यहाँ वहाँ इंटरनेट पे, फला जगह ये हुआ, फला जगह वो हुआ, पर एक्चुअली कुछ करता कोई नहीं है। आप मेरे कम से कम जान पहचान में आप शायद दूसरे या तीसरे शख्स हैं जो इस मुहिम को छेड़ रहे हैं और इसको लेके आगे बढ़ रहे हैं, एंड द वे यू गाइज हैव क्यूरेटेड इट, इट्स समथिंग कमेंडेबल। रही बात शिल्पी की, सॉरी शूली की, सो इट वॉज एन इफ आई मे से इट वॉज अ डिवाइन एक्सपीरियंस। कहते हैं बच्चों में भगवान बसता है, तो इतने जब प्यारे बच्चे जब साथ में काम करते हैं तो बड़ा मजा आता है। आई एम सो ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ यू, बड़ा अच्छा लगा आप सबके साथ काम करके। Thank you so much, Girish ji. Shuli, you want to tell anything about your experience of doing this playback singing for the film? Okay. And the cause, of course. What do you think about the cause, and how was your experience doing playback for this kind of a cause, this kind of a film, with Girish ji? Okay. Well, the cause is really great. Everyone has been saying it's a good cause because I have a grandmom at home. And yes, she scolds me a lot, she scolds my mom, she scolds everybody, she gets very annoyed sometimes. But at the end of the day, she's still my grandmom and she's still my mom's mom. So we don't want to, we love her, so we can't let her go anywhere. So she needs to be with us, we can't live life without her. So I love my grandmom, my mom loves my grandmom. So people like her, old people, they need love, and their children, if they don't love them, who's gonna love them? So I think this is a great cause, and people need to understand that old people are just like small babies, they need love too. So recording was fun actually, because I got to listen to Uncle Singh so many times, and it was really nice. Every time there was a different variation, and it was amazing to listen to, and I enjoyed recording. So great. Today you heard Girish ji live for an hour. What is your feeling about his singing? It is amazing. It is very inspiring and very deep and very soulful. I really enjoyed it. Even though I was here for only 1 hour, I missed half an hour. I'm sorry that I missed half an hour. So I wish I would have been here for the other half an hour. It was amazing. So we'll call him to Bangalore soon? Yeah. Thank you. एंड देखिए, ऐसा है कि सूफीज़म की जो धरोहर है हमारे देश में वो बहुत पुरानी और बहुत प्राचीन है। लोग अनफॉर्चुनेटली सूफीज़म को इस्लाम से रिलेट करते हैं और अनफॉर्चुनेटली कहते हैं कि अरे ये तो इस्लामी गाना बजाना हो रहा है या ये हमारे धर्म का गाना बजाना नहीं हो रहा है। मैं भी सिंधी परिवार में पैदा हुआ हूँ, मैं भी हिंदू परिवार में पैदा हुआ हूँ, मुझे फ़ख्र है। हम एक बात भूल जाते हैं कि सूफी म्यूज़िक हो, क्लासिकल म्यूज़िक हो, सेमी क्लासिकल हो, ये हमारे देश की धरोहर है। इसका किसी धर्म मज़हब से लेना देना बिल्कुल नहीं है। और सूफीज़म इस्लाम की कट्टरपंथी को बिल्कुल खारिज करता है। इस्लाम कहता है अल्लाह के सिवा और किसी को सजदा मत करिए, सूफीज़म कहता है मेरा यार ही मेरा खुदा है। अब बताओ क्या करोगे आप? हिंदुज़म मेरे हिसाब से, जितनी मेरी थोड़ी बहुत समझ है, हिंदुज़म और सूफीज़म में सिर्फ एक फ़र्क है,
बारीक बाल बराबर बारीक, वो ये है कि हिंदुइज्म में हम एक बुद्ध की पूजा करते हैं, सूफीज्म में आप जिंदा बुद्ध की पूजा करते हो, बस और कुछ नहीं। तो कहीं ना कहीं आपको लगता नहीं है कि इस धर्म के चक्कर में या हिंदू मुस्लिम या कुछ ऐसा वर्डिंग के चक्कर में जो लफ्ज हैं जो अल्फाज हैं, हाँ, सूफीज्म खत्म हो रहा है? अगर आप ध्यान से सारे सूफी गाने सुने तो किसी आपको किसी एक सूफी कलाम में जबरदस्ती का डाला हुआ अल्लाह या मौला शब्द नहीं मिलेगा। इनफैक्ट बीच में सोनू निगम ने एक बहुत अच्छी बात कही थी अपने इंटरव्यू में, उन्होंने कहा था कि उनका जो वो गाना हिट है कल हो ना हो, ही सेड आई वाज हैविंग अ कन्वर्सेशन विद जावेद अख्तर एंड जावेद साहब ने मजाक मजाक में कह दिया कि इसी गाने में अगर हम मौला डाल देते तो शायद गाना अमर हो जाता। इसका मतलब ये टॉन्ट है उन लोगों के लिए जो ज़बरदस्ती किसी गाने में मौला शब्द डाल देते हैं, अल्लाह शब्द डाल देते हैं और फिर कहते हैं उसको सूफी गाना है या ये इस्लामी गाना है। नहीं भैया, मैं तो पिया से नैना मिला आई रे, यहाँ कबीर लिखते हैं कि कबीरा मन निर्मल भया जैसे गंगा नीर। अगर आपका मन इतना निर्मल और साफ है जैसे गंगा का पानी तो पाछे पाछे हरी फिरे, फिर आपको हरी के पास नहीं जाना है, हरी आपके पीछे फिरेंगे कहत कबीर कबीर। तो सूफीज्म एक बहुत ही अलग चीज़ है। एक बार मुझे, मैं नाम नहीं लूँगा, एक बहुत बड़े हमारे देश के सूफी संत हैं, आई वॉज़ वेरी फॉर्चुनेट, मैं करीब करीब आधा घंटा उनके साथ उनकी कार में था, वो ड्राइव कर रहे थे और मैं बगल में बैठा हुआ था। सडनली रेडियो उन्होंने ऑन किया तो शाहरुख खान का गाना चल रहा था, तुझे देखा तो ये जाना सनम, एंड ही वॉज़ एन्जॉइंग। तो मैंने बड़ी हिमाकत करके पूछा, मैंने कहा हुजूर आप एक सूफी होके और फिल्मी गाने एन्जॉय कर रहे हैं? बोले ये तो अपना अपना नज़रिया है, इस्लाम कहता है कि अल्लाह का कोई रूप नहीं है, कोई वजूद नहीं है। अब सूफीज़म कहता है कि मेरा यारी मेरा खुदा है। इमेजिन कि जिसका कोई रूप नहीं है, जिस दिन आपने उसको देख लिया तो आप कैसा फील करोगे? ऐसे ही तो फील करोगे कि तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम। इट इज़ ऑल अबाउट सीइंग द अनसीन, अनदेखे को देखना ही सूफीज़म है। शायरी का कितना महत्व है सूफीज़म में? आप तो हैं कलाकार, आपको तो पता। जनाब ऐसा है, शायरी के बिना कोई भी चीज़ मुकम्मल नहीं है। एक बात बोलूं, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, हम कितना भी अच्छा सुर में गा लें, ताल में गा लें, टेक्निकलिटी राग रागनिया या फ्यूजनाइज करें, उसको वेस्टर्न तरीके से मॉडर्न तरीके से पेश करें, अल्टीमेटली गाने बजाने वालों की आवाज़ और आवाज़ के ऊपर जो शब्द हैं, जो शायरी है, अगर उसमें वेटेज नहीं है तो आपके गाना बजाना किसी काम का नहीं है। मैं सिर्फ इतना अर्ज करना चाहूँगा कि सूफीज़म के दो मेन पिलर्स हैं, एक सबसे पहला मोहब्बत, दूसरा है इंसानियत। अगर आप मोहब्बत और इंसानियत को लेके साथ में चलते हैं तो आप यकीन मानिए आपसे ज़्यादा अच्छा इंसान दुनिया में कोई नहीं है। इस बात पे आपने जो प्लेबैक अभी करी है पूनम फिल्म के लिए, वो तो सूफी गाना नहीं है, तो उसको आप सूफीज़म से कैसे जोड़ेंगे, उसके शब्दों को? देखिए, अब वही बात है कि तसव्वुर की बात है, अपनी सोच की बात है। जैसे मिसाल तौर पे हर घड़ी निगाहों में आपका नज़ारा है, जब से आपको शीशाए दिल में उतारा है, अब आप इसको सोचते सोचते या तो अपनी किसी गर्लफ्रेंड किसी बॉयफ्रेंड अपनी वाइफ या हस्बैंड का तसव्वुर करिए, आप अपने गुरु अपने पीर का तसव्वुर करिए, या आप अल्लाह भगवान का तसव्वुर करिए, वो तो आपके ऊपर है ना। अगर मैंने गाया है मेरी पूनम, मेरी पूनम गाते वक्त मैं मन में किसको तसव्वुर कर रहा हूँ तो मैं जानूँ मेरा रब जाने, वो जाहिरी तौर पे सुनने में लग रहा है मेरी पूनम, मेरे को पता है मैंने किसको तसव्वुर करके मेरा पूनम कहा है, मेरी पूनम कहा है। थैंक यू सो मच।